हाँ जी, तो क्या हाल है? मैं उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और आपकी तरफ अब हालात नॉर्मल होंगे। बट अभी स्टिल हमारे पास एक नई खबर आई है कि भारत ने अपने सलाल डैम से दोबारा से 8 लाख क्यूसेक का एक रेला छोड़ा है। उन्होंने सारे डोर खोल दिए हैं, जिसकी वजह से क्योंकि उनकी कैपेसिटी ओवरलोड हो रही थी, तो उन्होंने अपने सारे ही जो उसके डोर हैं वो खोल दिए, तो इसकी वजह से एक बड़ा रेला बढ़ रहा है, जिसमें बहुत सारे अजला जो हैं बशमूल लाहौर डिवीज़न, गुजरात डिवीज़न और इसके आसपास जो हैं उनमें हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो आप भी अगर किसी ऐसे इलाके में हैं जो इसके करीब लगता है, जिसमें चिनाब के साथ के जो एरिया हैं, जिसमें बजवात है या कोटी लोहारा है, ये इसके आसपास की जो टेरिटरीज हैं, तो आप लोग बेहतर है कि सेफ मुकाम, क्योंकि नेक्स्ट 24 से 36 घंटे बड़े क्रिटिकल हैं, क्योंकि 36 घंटे के बाद तकरीबन ये हेडमराला में पहुंचेगा। तो उस लिहाज से जो सियालकोट की टेरिटरी है उसको तब ये ख़तरा है, जिसमें फिर अगर गवर्नमेंट को लगा कि ये ओवरफ्लो होने के चांसेस हैं, तो वो फिर इसको नालों में इधर जहाँ भी बंद तोड़ के तो उसके फ़्लो को निकाल सकते हैं। तो उस लिहाज से अंदरून सियालकोट में भी पानी आने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो ख़बर यही है कि फ़िलफ़ौर नहीं, लेकिन अगले 24 से 48 घंटे अहम है। इस दौरान में अगर बारिश होगी तो मज़ीद इसमें थोड़ी सी ख़राबी के चांसेस बढ़ सकते हैं। आप मोहतात रहें, अगर आपके पास कोई सेफ़ ऑप्शंस हैं तो आप मूव कर लें और आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह ताला आपकी लोग सब की हिफाज़त फरमाए। आमीन।